तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 35,000 के अराउंड एक बहुत ही बढ़िया और गेमिंग पीसी। तो यहाँ पर मैंने लिया है i5, तो 12th जनरेशन का लिया है। नेम की बात करें तो 12,400 इसका नेम है। तो मदरबोर्ड हमने यहाँ पर यूज़ किया है MSI का H610M। तो DDR4 रैम यहाँ पर ये बड़ा सपोर्ट करता है और ये बड़ा जो पीसी है वो हमने फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए क्रिएट किया है कि हम इसे फ्यूचर में अपडेट करना चाहें तो हम इसे अपग्रेड कर सकते हैं। तो जो भी हम इसमें रैम यूज़ करने वाले हैं वो हम 3200 मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट पावर सप्लाई के बारे में। तो पावर सप्लाई में आपको 550 वाट की यहाँ पर रिकमेंड करूंगा क्योंकि मैंने यहाँ पर इसको फ्यूचर के लिए बहुत ही बढ़िया अच्छे से यहाँ पर क्रिएट किया है। तो नेक्स्ट हमने यहाँ पर एक ग्राफिक कार्ड का यूज़ किया है जो कि है हमारे पास 1650 के बारे में। तो रैम मैंने यहाँ पर XPG की यूज़ की है। यही वाली सेम रैम मैंने अपने पीसी में यूज़ किया है, जो पीसी अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पर 8 GB की 2 रैम यूज़ की है, वही मैं आपको यहाँ पर रिकमेंड करने जा रहा हूँ।